Attention please, let's check the bass. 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 मैं वैसे तो सबके लिए भाई हूं, मगर तू मेरे को अपना बाप समझ। पर एक फर्क जरूर है, बाप बेटे को दुनिया में लाता है, लेकिन अपन तेरे को दुनिया से टपकाने वाला है। क्या समझा बेड़ू? हम हैं डीजे संगम महाराजगंज वाले। Go dumb. जी गिदड़ पता है गिदड़, इसकी ना एक खासियत होती है। वो आधा कुत्ता होता है, आधा लोमड़ी होता है, और उसको ये नहीं पता होता कि वो पूरा चूतिया होता है। वो ना झुंड में शेर का पीछा करता है कि कब शेर शिकार करेगा और उसको बची हुई बोटियां मिलेंगी। और शेर जब पेट भर के वहां से निकल लेता है ना, तो वो गिदड़ उस शिकार पे खड़ा होता है और बोलता है इसे मैंने मारा है। तेरी फितरत भी वैसी है, वो मेरी चीजों को चुरा के अपना बताना चाहता है। तो इस कहानी में ना गिदड़ तू है। हम हैं डीजे संगम महाराजगंज वाले। Attention please, let's check the bass. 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 Ready, go, dumb. हम हैं डीजे संगम महाराजगंज वाले।